Hello friends, welcome to my channel, YouTube channel. This is Sanmis Life Sciences, and I want to teach all life sciences branch like developmental biology, plant physiology, animal physiology, cell biology, molecular biology, and biochemistry, immuno, micro, and all the basic concepts which can possible by me. So it's a new channel. Please support and subscribe. And today I am starting here first of all you look this syllabus CSIR net LS December 2019 aapke paas aapko pata hai ki kitne units hote hain 13 units total hote hain aur aaj hum start karne ja rahe hain developmental biology explanation by Gilbert okay तो आप लोग अच्छे से देखिए जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं मैंने पहले से ही हिट कर दिया उसको हम आपको एक्सप्लेन करेंगे तो दिस इज डेवलपमेंटल बायोलॉजी बहुत फेमस बुक है जैसा कि आप जानते हैं दिस इज स्कॉट एफ गिलबर्ट द्वारा लिखी गई है सारे जितने भी रिसर्च साइंटिस्ट हैं जे आर एफ हैं स्कॉलर हैं टीचर्स हैं सारे के सारे इसी को प्रिफर करते हैं सी एस आई आर नेट एंड ऑल के लिए ऐसे एग्जामिनेशन जो कि पी एच डी इंट्रेंस के लिए होते हैं या फिर जे आर एफ के लिए नेट के लिए ठीक है तो मैंने इसको पहले ही हाईलाइट कर रखा है जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको हम आपको सिर्फ एक्सप्लेन कर देंगे और मिनिमम या मैक्सिमम 45 डेज लगेगा इस पूरी बुक को कम्प्लीट करने के लिए तो आज हम फर्स्ट चैप्टर के जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो यहाँ पर आपको डिस्कस कर देंगे विद ग्रेट इमेजेस लाइक दैट ये इमेज भी है मेरे पास तो इस इमेजेस के साथ भी हम सारा आपको डिस्क्राइब करेंगे तो चलिए ये स्टार्ट करते हैं आई एम संगम कुमार मिश्रा दिस इज सनमिस लाइफ साइंसेस वेलकम टू माय चैनल आप लोग ये पीडीएफ भी हमसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में मैसेज कर दीजिए ये पीडीएफ एडिटेड पीडीएफ दे देंगे आपको पढ़ने में प्रॉब्लम नहीं होगी ठीक है तो देखिए लेसन वन डेवलपमेंटल बायोलॉजी द एनाटॉमिकल ट्रेडिशन ओके देन व्हाट आर मेन थिंग्स इन दिस चैप्टर आई वॉन्ट टू डिस्क्राइब then first of all that what is developmental biology and what is the role of development in organism and like animals plants mammals and so on so to dekhiye yahan pe diya hua hai aap dekh sakte hain ki developmental biology is the study of process by which animal and plants grow and develop jab matlab प्लांट्स एंड एनिमल्स शुरुआत इम्ब्रियो से लेके एम्ब्रियोनिक से लेके एडल्ट तक ग्रो करते हैं और उनके में डेवलपमेंट क्या होता है इस साइंस को जब पढ़ा जाता है तो इसको हम डेवलपमेंटल बायोलॉजी बोलते हैं ठीक है हमको पता है एनिमल्स में यहाँ पे देख के लिखा है इन एनिमल्स मोस्ट डेवलपमेंट अकर्स इन एम्ब्रियोनिक लाइफ बट इट इज ऑल्सो फाउंड इन रीजनरेशन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन एंड मेटामॉर्फोसिस ओके इन द ग्रोथ एंड डिफरेंस ऑफ स्टेम सेल इन एडल्ट ऑर्गेनिज्म आल्सो एंड इन प्लांट्स डेवलपमेंटल अकर्स इन एम्ब्रियोस ड्यूरिंग वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन एंड इन नॉर्मल आउट ग्रोथ ऑफ रूट सूट एंड फ्लावर्स एंड ऑल ठीक है and next what is field and scope of developmental biology this is embryogenesis embryo formation determine overall body plan aapko pata hai and organogenesis organ formation determine subsection of body and examples vertebrate limb drosophila and all okay to chaliye start karte hain yahan pe dekhiye diya hai ki in nearly all cases the development of a multicellular organism begins with a single cell the fertilized egg or zygote which divides mitotically to produce all the cells of the body the study of animal development has traditionally been called embryology pehle hum isi developmental biology ko kya bolte the embryology from the stage of an organism that exists between fertilization and birth ab aapko pura overall body tak leke jana hai isko so next developmental biology is the discipline that studies embryonic and other developmental processes jaisa ki aap dekh pa rahe hain ab isme questions dekhiye kya hai differentiation kya hota hai morphogenesis kya hoti hai aur growth what is reproduction evolution and environmental integration thoda sa aapko samajhna hai just first chapter hai utna wo nahi hai to dekhiye differentiation kya hota hai differentiation single cell the fertilized egg gives rise to 100 of different cells जैसा कि आप जानते हैं एक जाइगोट या एक इम्ब्रियो से हमारी कई तरह की सेल्स बनती हैं लाइक मसल सेल्स एपिडर्मल सेल्स न्यूरॉन्स लेन सेल्स लिम्फोसाइट्स ब्लड वेसल्स फैट सेल्स एंड सो ऑन सो तो सेलुलर डाइवर्सिटी को डिफाइन करने का काम क्या होता है डिफ्रेंसिएशन करता है
ठीक है, दिस जनरेशन ऑफ सेलुलर डाइवर्सिटी इज कॉल्ड डिफरेंशिएशन। उसके बाद मॉर्फोजेनेसिस द क्रिएशन ऑफ ऑर्डर फॉर्म, मतलब आपका कौन सा ऑर्गन अरेंज कहाँ पे होना है, जैसे फिंगर्स जो होता है हमेशा टिप ऑफ हैंड होता है, आईज जो हेड में होता है, और उसके बाद जो भी मतलब किसी भी ऑर्गन का फिक्स प्लेस क्या है इसको डिफाइन करने के लिए मॉर्फोजेनेसिस रोल प्ले करती है। उसके बाद ग्रोथ, आपको पता है सोमैटिक सेल में ग्रोथ माइटोटिक सेल डिवीजन से होता है, सेल डिवीजन होता है तो उससे ग्रोथ होता है, और उसे कितना कंट्रोल्ड होता है, कितना होना चाहिए, रेगुलर क्या होता है, रेगुलेशन उसकी कैसे होती है, इसको आप इसमें समझ सकते हैं। देन रिप्रोडक्शन, आपको पता है जर्म सेल स्पर्म एंड एग आर वेरी स्पेशलाइज सेल, ये रिप्रोडक्शन में हेल्प करती है। इवोल्यूशन, एवोल्यूशन इन्वॉल्व इनहेरिट चेंज इन डेवलपमेंट, आपको पता है जो भी पेरेंट्स का प्रोजेनीज होते हैं, बच्चे होते हैं माँ बाप के, वो हमेशा एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं। क्यों डिफरेंट होते हैं? क्योंकि सम टाइप ऑफ डीएनए म्यूटेशन वर्क हियर एंड इट्स कॉल्ड इवोल्यूशन, नॉर्मली इज ए स्लो प्रोसेस ऑल्सो। ओके, एंड एनवायरमेंटल इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन मीन्स क्या होता है, एनवायरमेंटल समय के हिसाब से, टाइम के हिसाब से कोई भी ऑर्गेनिज्म या फिर कोई भी प्लांट या मैमल हो गया, एनिमल हो गया, वो अपने क्या फिजिकल फॉर्म्स उसके कैसे चेंज होते हैं। ओके, लाइक मेटामॉर्फोसिस, आपको पता है मेटामॉर्फोसिस क्या होती है, हम आपको यहाँ पे दिखाते हैं थोड़ा सा। ये देखिए, जैसे मेटामॉर्फोसिस, ये एडल्ट है, ठीक है, कैटरपिलर, उसमें फर्टिलाइज एक क्लिवेस, फिर ये ब्लास्टोडर्म बना, एम्ब्रियो बना, एम्ब्रियो से लार्वा बना, लार्वा प्यूपा, और एडल्ट आने के बाद, तो ये डिफरेंट लाइफ फॉर्म्स है, फॉर्म्स अलग अलग, तो इसी को मेटामॉर्फोसिस बोलते हैं। और डिटेल में समझना है तो यहाँ पे देखिए, एक फिर लार्वा बना, प्यूपा बना, फिर एडल्ट, सब अलग अलग कंप्लीट है। मेटामॉर्फोसिस भी कई तरह की होती है, कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस, सिंपल मेटामॉर्फोसिस एंड ऑल। तो देखिए यहाँ पे दिया है, मेटामॉर्फोसिस द चेंज इन फॉर्म दैट अकर एट इंसेक्ट अप्रोचेस एडल्टहुड, व्हेन द इमैच्योर इंसेक्ट एंड एडल्ट आर सिमिलर इन अपीयरेंस, देन इज कॉल्ड मॉर्फो मेटामॉर्फोसिस, ठीक है, एंड जेमिनाइल इंसेक्ट इज कॉल्ड निम्स। तो ये सब चीज़ दिया हुआ है, नॉर्मली आपको ये समझना है कि जो डिफरेंट फिजिकल फॉर्म्स हो एक के, लावा के एंड एडल्ट के, देन दिस इज नोन एज मेटामॉर्फोसिस। अब आते हैं हम डेवलपमेंट की कौन सा कैसा प्रोसेस है, तो देखो यहाँ पे दिया हुआ है, डेवलपमेंट इज ग्रेजुअल प्रोसेस बाय विच द कॉम्प्लेक्स मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म अराइज फ्रॉम अ सिंगल सेल जाइगोट, ठीक है। इसमें इन्वॉल्व होती है फाइव मेजर ओवरलैपिंग प्रोसेसेस। फर्स्ट है ग्रोथ, जिसमें क्या आपको कहना, इंक्रीज इन साइज, वो भी इंक्रीज साइज कैसे, इंटरनल इंक्रीज इन साइज, सेल डिवीजन, इंक्रीज इन नंबर, डिफ्रेंसिएशन, डाइवर्सिफिकेशन ऑफ सेल टाइप्स, आपको पता है। फोर्थ पैटर्न फॉर्मेशन, ऑर्गेनाइजेशन एंड मॉर्फोजेनेसिस, जनरेशन ऑफ शेप एंड स्ट्रक्चर्स, दिस इज इंपॉर्टेंट। दिस इज ऑल टॉपिक स्पेशली प्रिपेयर्ड बाय मी फ्रॉम डेवलपमेंटल बायोलॉजी सिक्स्थ एडिशन के बाय गिलबर्ट, चैप्टर टू। ओके, नेक्स्ट देखिए डिफरेंशिएशन, और यहाँ डिटेल में दिया है, द सेल डिफरेंशिएशन इज द प्रोसेस बाय विच सेल बिकम स्ट्रक्चरली एंड फंक्शनली स्पेशलाइज्ड, अलाउइंग द फॉर्मेशन ऑफ डिस्टिंक्ट सेल टाइप्स। ओके, जैसे नर्व सेल, न्यूरॉन्स हो गया, तो ये सब स्पेसिफिक टाइप के फंक्शन करते हैं, उसी तरह इनका स्ट्रक्चर होता है, बेसिक स्ट्रक्चर वैसा हो जाता है, तो इसको डिफरेंशिएशन बोलते हैं। नेक्स्ट, द प्रोसेस ऑफ डिफरेंस इन्वॉल्व द कंट्रोल एंड मेंटेनेंस ऑफ डिफरेंशियल जीन एक्सप्रेशन, ये नेट में पूछा जा चुका है सीएसआईआर नेट में कि डिफरेंशिएशन प्रोसेस में क्या इन्वॉल्व होता है, तो डिफरेंशियल जीन एक्सप्रेशन। उसके बाद चलते हैं हम, उसके बाद यहाँ पे आते हैं, नेक्स्ट है देखिए, आपके डेवलपमेंट बायोलॉजी को समझने के लिए, स्टडी करने के लिए, स्टडी या फिर एनालिसिस, दिस इज कितने टाइप के अप्रोचेस होते हैं, तो एनाटॉमिकल अप्रोचेस हैं, एक्सपेरिमेंटल अप्रोचेस हैं, जेनेटिक अप्रोचेस एंड सो ऑन सो, एंड दिस अप्रोच कंपेरेटिव एम्ब्रियोलॉजी, इवोल्यूशनरी एम्ब्रियोलॉजी, टेरेटोलॉजी, मैथमेटिकल मॉडलिंग, ये सब सारे के सारे स्टैंड विद देयर अप्रोचेस। ओके, तो देखिए कंपेरेटिव एम्ब्रियोलॉजी में क्या होता है, द स्टडी ऑफ हाउ एनाटॉमी चेंज ड्यूरिंग द डेवलपमेंट ऑफ डिफरेंट ऑर्गेनिज्म, एनाटॉमी कैसे चेंज होती है, ठीक है, कि प्यूपा है, एडल्ट है या फिर ज़्यादा हो रहा है, तो इसको कंपेरेटिव एम्ब्रियोलॉजी में पढ़ते हैं। फिर इवोल्यूशनरी एम्ब्रियोलॉजी में क्या पढ़ते हैं, स्टडी ऑफ हाउ चेंज इन डेवलपमेंट मे कॉज इवोल्यूशनरी चेंजेस एंड हाउ एन ऑर्गेनिज्म एंसेस्ट्री मे अ सर्टेन टाइप ऑफ चेंज आर पॉसिबल। फिर थर्ड एनाटॉमिकल अप्रोच, ये सारे हैं, टेरेटोलॉजी, बर्थ डिफेक्ट इसमें पढ़ते हैं, फिर मैथमेटिकल मॉडलिंग से हम लोग प्रेडिक्ट करते हैं क्या चेंज हुआ।
इवोल्यूशनरी एम्ब्रियोलॉजी में आप लोग को पता है किसका किसका रोल है, चार्ल्स डार्विन, बियर्ड्सला, ये सब इम्पॉर्टेंट है थोड़ा सा, आप लोग इसको डेवलपमेंटल बायो से पढ़ लीजिएगा, होता है नेट में आने के लिए नहीं है इन सब के चांसेस। एंड दिस ला कि इसका ही जैसे साइंटिस्ट इन्होंने क्या डिस्कवरी किया था कि जो भी ट्यूनिकेट्स के ट्यूनिकेट लार्वा का जो नोटोकॉर्ड है एंड न्यूरल ट्यूब्स है जिससे भी बनते हैं मिलके, वो सेम मैनर में बने हुए हैं, सेम मैनर में जैसे कि प्रिमिटिव कॉर्डेट्स एम्फियोक्सस के होते थे। हम आपको थोड़ा फिगर्स दिखाते हैं, इसको आप देखिए, दिस यू नो दिस इज ट्यूनिकेट लार्वा एंड दिस इज नोटोकॉर्ड एंड डार्सल नोकॉर्ड एंड दिस इज एम्फियोक्सस बॉडी प्लान एंड यू नो दैट दिस इज दिस फिन, ये देखिए फिन है, ये डार्सल नर्व कॉर्ड, ठीक है, दिस इज या नोटोकॉर्ड, इसी पे ज्वाइंट है, ओके। तो दिस इज सेम स्ट्रक्चर इवोल्यूशन इम्यूरोलॉजी में इसको आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट अब आते हैं इम्ब्रियोनिक होमोलॉजीज किस पे डिपेंड करती है, तो आपको पता है सिंपल सा होमोलॉगस स्ट्रक्चर एंड एनालॉगस स्ट्रक्चर बहुत ही सिंपल चीज़ है, टॉपिक है, एंड दिस इज एविडेंस ऑफ इवोल्यूशन फॉसिल्स के साथ होमोलॉगस एंड एनालॉगस, कि होमोलॉगस क्या होते हैं, सिमिलर स्ट्रक्चर्स टाइप होते हैं और उसके बाद इनका फंक्शन डिफरेंट होता है, एनालॉगस क्या होते हैं एंड स्ट्रक्चर जो होते हैं डिफरेंट होते हैं, फंक्शन क्या होते हैं सेम होते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल द विंग ऑफ बर्ड एंड फोर लिंब ऑफ ह्यूमन होमोलॉग्स होते हैं, आपको पता है। उसके बाद फिर एनोलॉगस में कौन कौन से आ जाते हैं, बर्ड विंग एंड इंसेक्ट विंग, इनका स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है मगर फंक्शन सेम होता है, ओके। उसके बाद फिर और देखिए एम्ब्रियोनिक ये इम्पॉर्टेंट है, अभी तक नहीं आया, नेट में आ सकता है, कि द फिश गिल कार्टिलेज द रेप्टिलियन जा एंड द मैमेलियन मिडल ईयर, दिस इज होमोलॉजी को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। द वर्टेब्रेट जॉ अपीयर्स टू होमोलॉग्स टू गिल एर्की ऑफ जॉ फिशेस, गिल एर्की, गिल आर्की, देखिए क्या होता है गिल आर्की, एंड दिस इज दिस गिल आर्की, हम इसको थोड़ा डिटेल में आपको दिखाना चाहते हैं, वेट करिए, ये दिस इज गिल स्लिट्स, गिल आर्की, फिलामेंट, सो ऑन, ओपरकुलम, इस पर कहते हैं दिस इज होमोलॉगस ऑफ रेप्टिलियन जॉ नॉर्मली। उसके बाद देखिए क्या है, मिडिल ईयर बोन्स ऑफ मैमल्स आर होमोलॉगस टू पोस्टीरियर लोअर जॉ ऑफ रेप्टाइल्स एंड गिल्स आर की ऑफ अगंथास फिशेस, ये भी इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, कि जो भी मिडिल ईयर बोन होती है मैमल्स की वो होमोलॉगस होती है किसके, रेप्टाइल्स के पोस्टीरियर लोअर जॉ एंड गिल आर की ऑफ अगंथास फिशेस, तो ये इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, नोट डाउन इसको आप लोग कर लीजिएगा। अब चलते हैं मेडिकल एम्ब्रियोलॉजी एंड टेराटोलॉजी, ऐसा डिफेक्ट्स जो बर्थ डिफेक्ट होता है जीन से रिलेटेड होता है उसमें हम इस वो सब डिफेक्ट्स की हम इस स्टडीज में करते हैं। अब हम बता दें जो एबनॉर्मलिटीज़ होती है जेनेटिक इवेंट्स, जीन म्यूटेशन, क्रोमोजोमल न्यूक्लियोपाइटिस एंड ट्रांसलोकेशन, उसको हम मलफॉर्मेशंस बोलते हैं, और इसी की वजह से सिंड्रोम होते हैं, जेनेटिक सिंड्रोम भी बोलते हैं। एक एग्जाम्पल है दिस इज क्या है, पाइबाल्डिज्म, के आई टी जीन की वजह से होता है, और ये जो के आई टी जीन होता है क्रोमोजोमल नंबर 4 पे होता है, आ सकता है सेक्शन बी के टाइप का, ये क्वेश्चंस इससे आते हैं, और इस डिफेक्ट की वजह से इम्पॉर्टेंटली देखें यहाँ पे लिखा हुआ है रिजल्ट इन स्टरिलिटी, ये हो सकता है आपको, उसके बाद एनीमिया भी हो सकती है, इम्पॉर्टेंट है ये, एंड देन पिगमेंटेशन वगैरह भी, बहुत सारे कॉमन सेंस है। अगर हम बात करें इसको डिटेल में जाने की, तो यहाँ देखिए NIS का मेरे पास रिसर्च पेपर है, इसमें दिया है कि पाइबाल्डिज्म इज अ रेयर ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसऑर्डर, दिस इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, डायरेक्टली आपसे पूछ सकता है, ऑटोसोमल डिसेंडेंट मेलेनोसाइट डेवलपमेंट, ओके, इंट्रोडक्शन, पाइबाल्डिज्म रेयर ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसऑर्डर कैरेक्टर बाय कॉन्जेनिटल एब्सेंस ऑफ मेलेनोसाइट्स, मेलेनोसाइट्स के एफिशिएंसी से मतलब डिफिशियंसी से हो जाता है, और कौन सा जीन इन्वॉल्व होता है, सी के आई टी जीन, ठीक है, क्रोमोजोम नंबर 4 पे ये प्रेजेंट होता है, आपको आना चाहिए, जैसे यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा है दिस इज क्रोमोजोम नंबर 4, ठीक है। एंड नेक्स्ट की हम बात करें तो हम फिगर दिखाते हैं, देखिए दिस सिम्टम्स ऑफ पाइबाल्डिज्म, यहाँ की मेलेनोसाइट्स वर्क नहीं किए तो ऐसा हो गया, या ज़्यादा वर्क किए तो ये सो वन सो, आप देख पा रहे हैं, हम आपको फिगर्स की वजह से एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं, डायरेक्ट रिसर्च पेपर से देखिए बाल में भी हो जाते हैं, इधर भी हो जाते हैं, तो दिस इज
बाल्डेज, ये ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसऑर्डर का पीडिग्री है, मेंडेलियन पीडिग्री ऑटोसोमल। देखिए यहाँ पे ये अफेक्टेड मेल, अफेक्टेड मेल, यहाँ पे दोनों अफेक्ट हो गए हैं। तो दिस इज ये डिस्कशन है। आप इतना ही बस जानना है, आपको नॉर्मली एज वगैरह दिया है और यहाँ पे और भी दिए थे। देखिए कंपेरिजन पाई बॉलिस विटिल्को डिजीज, एल्बिनिज्म है, ये बर्थ है, उसके बाद वार्डबर्ग सिंड्रोम है। तो ये ज़्यादा नहीं जानना है आपको, सिर्फ यहाँ पे ये आपको ये देखना है कि पीडिग्री कैसे होती है ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसऑर्डर की, एंड देन उसके बाद फिर ये व्हाट इज सिम्टम्स ऑफ दिस डिजीज, क्रोमोजोम नंबर 4, और जीन कौन सा, CKIT, मॉलिकुलर पैटर्न पे आपको पढ़ना है, क्योंकि दिस इज पीएचडी लेवल ऑफ एग्जाम। तो देन दिस इज़ क्लियर, ओके। फिर उसके बाद देखिए डिसरप्शंस आ जाते हैं, एबनॉर्मलिटीज़ अगर कोई भी एजेंट की वजह से होता है तो उसको डिसरप्शंस बोलते हैं, टेराटोलॉजी में इसको पढ़ते हैं। और इस डिसरप्शंस एजेंट को हम बोलते हैं टेराटोजन, बहुत इंपॉर्टेंट। और इसी टेराटोजन्स में एक इन्वॉल्व है, लेंज एंड एम मैकब्राइड ने डिफाइन किया था थैलीडोमाइड, दिस इज़ इम्पॉर्टेंट ड्रग। पहले इसको जो भी प्रेगनेंस के समय यूज किया जाता है, प्रेगनेंसी के समय माइल्ड सेडेटिव के एज ए सेडेटिव, मगर बाद में पता चला कि इसकी वजह से बहुत सारे एबनॉर्मेलिटीज भी होती हैं, जैसे देखिए मालफॉर्म्ड इंटेस्टाइन्स एंड एक्सटर्नल ईयर, कभी रहते ही नहीं थे बच्चे में, बर्थ डिफेक्ट भी होता था। तो बाद में इसको बैन लगा दिया गया, ठीक है। देखिए यहाँ पे दिया, नाउ कैट डॉक्यूमेंटेड द पीरियड ऑफ ससेप्टिबिलिटी ड्यूरिंग विच थैलीडोमाइट कॉज दिस एबनॉर्मेलिटीज, द ड्रग वॉज फाउंड टू बी टेराटोजेनिक ओनली ड्यूरिंग डे 34 to 50 ईयर ऑफ द लास्ट मेंस्ट्रुएशन, एमसी साइकिल्स, अबाउट 20 to 36 डेज पोस्ट कंसेप्शन, ओके। उसके बाद इसी ड्रग को पहले ए पोटेंशियल एंटी ट्यूमर एंटी ऑटो इम्यूनिटी ड्रग भी किया गया है, ठीक है। उसका मैथमेटिकल मॉडलिंग से देखिए, नॉर्मली हम लोग मैथ्स का यूज़ करके ऑर्गेनिज्म के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट को प्रिस्क्राइब एंड डिटरमाइन करते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सिर्फ यही आपको पढ़ना है। इसमें मोस्ट एनिमल्स ग्रो बाई इंक्रीजिंग देयर वॉल्यूम वाइल रिटेनिंग देयर प्रोपोर्शन, थियोरेटिकली देखिए ये आ चुका है और एक बार और नेक्स्ट में भी आ सकता है कि एनिमल इंक्रीज इट्स वेट टू फोल्ड विल इंक्रीज इट्स लेंथ ओनली 1.26 टाइम। अगर उसका वेट जो है टू फोल्ड इंक्रीज किया तो इसका लेंथ कितना टाइम बढ़ेगा, 1.26 टाइम। ये फार्मूला है, आपको आना चाहिए। उसके बाद DR के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने सिमिलरली स्पाइरल ग्रोथ ऑफ सेल्स फिंगर नेल्स की बात किया था, और ये इनका फार्मूला रहा R=E^2X cot x, R=A^X। ये देख सकते हैं डेवलपमेंटल में इतना ज़्यादा स्कोप है नहीं। आगे चलते हैं। अब जो ग्रोथ होता है वो दो तरह का होता है, आइसोमेट्रिक होता है एंड एलोमेट्रिक ग्रोथ, डेवलपमेंट में बहुत हेल्प करते हैं। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, सच ग्रोथ इन विच दिस शेप इज प्रिजर्व बिकॉज ऑल कंपोनेंट्स ग्रो एंड एट द सेम रेट, जो भी कंपोनेंट है सारे के सारे सेम रेट से ग्रो करेंगे तो इसको आइसोमेट्रिक ग्रोथ बोलेंगे। और इसको एलोमेट्रिक क्या होते हैं, डिफरेंट ग्रोथ रेट ऑफ डिफरेंट पार्टी पर सेम ऑर्गेनिज्म में। जैसे यहाँ पे देखिए, ये गर्ल्स का यहाँ डेवलपमेंटल एंड ग्रोथ प्रोसेसेस यहाँ पे दिखाया गया है, और यहाँ पे आप जैसा कि देख पा रहे हैं कि देखिए ये वीक आफ्टर फर्टिलाइजेशन के बाद ये इम्ब्रियो का ये हॉल है, 8 8 वीक्स में ऐसा होता है, 12 में इस तरह से जनरेशन होता है। देखिए यहाँ पे ये कम हो गया है, एंड देन 16 पे इस टाइप के यहाँ पे जेनाइटल ऑर्गन्स भी होने लगे, ईयर वगैरह भी सारा। उसके बाद बर्थ यहाँ से हो जाता है, बर्थ के बाद 2 ईयर्स में ऐसा गर्ल्स का डेवलपमेंट कुछ इस तरह होता है, देन 5 ईयर में दिस टाइप, एंड देन 15 ईयर में दिस टाइप, एंड एडल्ट होने के बाद ओवरऑल डेवलपमेंट। तो दिस इज एलोमेट्रिक ग्रोथ, ओके, एलोमेट्रिक ग्रोथ, क्योंकि मतलब सारे कंपोनेंट अलग अलग रेट से क्या डेवलप करते हैं, एंड आइसोमेट्रिक में लाइक बैक्टीरियाज वगैरह सब सारे कंपोनेंट एक साथ। देखिए आवर आर्म्स एंड लेग फास्टर रेज, देखिए यहाँ पे आ सकता है कि जो आर्म्स हैं और लेग्स हैं वो फास्टर टोर्सो एंड हेड से ज़्यादा तेज फास्ट ग्रो करती हैं। पर जूलियम हक्सले ने किया था एलोमेट्री से मंकी टू बैंक टू टू डिफरेंस, तो ये सब इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ ये जरूरी है कि फार्मूला ऑफ एलोमेट्रिक ग्रोथ Y=BX ए की पावर सी, ए एंड सी टू बॉडी पार्ट्स हैं, और जब ए अपान में सी का जो रेशियो ए सी का है अगर 1 से ज़्यादा है तो इसका मतलब ए ज़्यादा फास्टर ग्रो करेगा एंड सी जो है वो लेस फास्ट होगा। लॉगरिथमिक के वैल्यूज हैं आपके, ये लॉग 5 लॉग बी एन ए प्लस सी है,
फिर उसके बाद मोस्ट विविड एग्जाम्पल एलोमेट्रिक ग्रोथ का है मेल फिटर क्रैप। ये देखिए यहाँ पे एलोमेट्रिक ग्रोथ यहाँ पे ऐसा है, यहाँ जब आगे चलता है एडल्ट जैसे जैसे हो रहा है दिस वेट इस यहाँ पे देखिए दिया इन स्मॉल मेल्स, ये स्मॉल है यहाँ पे जो 38% ऑफ क्रैप्स वेट ओके। और ये जो बाद में रेशियो हो जाता है एडल्ट फीमेल्स में या फिर इसमें 8%, मतलब रेशियो हमेशा ए अपान में सी का रेशियो 1 से ज़्यादा होता है, और जब 1 से ज़्यादा होगा तो आपको पता है जो ए है वो ज़्यादा तेज फास्ट डेवलप करेगा। फिर मैथमेटिकल आप पैटर्निंग पैटर्न का फॉर्मेशन कैसे करते हैं ये देखिए यहाँ पे ये दिया है, इसमें एक ही है टर्निंग्स रिएक्शंस डिफ्यूजन मॉडल, ये हेल्प करता है पैटर्न ग्रोथ को पैटर्निंग करने के लिए किस हिसाब से पैटर्न हम करते हैं, तो इसको आप बुक से पढ़ सकते हैं स्पेशली बिकॉज दिस इज सो कॉम्प्लेक्स सो आपको टफ भी लग सकता है, तो ये आपको बुक से भी पढ़ सकते हैं। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है एज द लोकल कंसंट्रेशन ऑफ पी इंक्रीज द वैल्यूज ऑफ एस फ्रॉम पीक सेंटरिंग ऑन द पी पीक बट बिकमिंग ब्रॉडर एंड शलोवर बिकॉज ऑफ एस एस मोर रैपिड डिफ्यूजन दिस पीक इनहिबिट अदर पी। फिर यहाँ पे आप देखिए इसमें ये पैटर्न ऐसे पैटर्न बनाया गया है इस मॉडल से, और इसमें देखिए यहाँ पे क्या है कि जो पी है वो स्लोली डिफ्यूज कर सकता है और एज एक्टिवेटर का काम करता है, और जो एस है वो क्विक डिफ्यूज करता है और इसी के ऑटो कैटलिसिस को रोकता है, तो ये टाइम वन टाइम टू ऐसे निकाल के ये पैटर्न फॉर्मेशन करता है। और यहाँ पे देखिए इन तीन फिगर्स में क्या बता रहा है कि जो स्पेशल एंड स्पेशलाइज टाइप ऑफ वेवलेंथ है मतलब दिस पीक एंड दिस पीक ये स्पेशली ग्रो कर रही हैं और सारी डिप्रेस हो रही हैं, तो ऐसे पैटर्न का करते हैं। तो आप लोग इसको बुक से ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं बिकॉज दैट दिस इज अ रिसर्च मॉडल सो यू हैव टू मोर स्टडी। देखिए फिर यहाँ पे जेब्रा फिश यूजुअली है 5 पैरेलल स्ट्राइप्स अलोंग द फ्लैंक्स, हाउएवर इन द डिफरेंट म्यूटेशन के बाद इसमें 4 ही हो सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए पैटर्न का फॉर्मेशन किया उस मॉडल से, ये कंप्यूटर मॉडल है एक्चुअल पैटर्न है कंप्यूटर मॉडल है एक्चुअल पैटर्न है कंप्यूटर मॉडल, तो इसी तरह से रेटा पिगमेंट सिंथेसिस अगर पैटर्निंग के लिए यूज किया जाता है तो उसके लिए कौन सा मॉडल यूज करते हैं, आपको यहाँ से टर्निंग्स रिएक्शन डिफ्यूजन मॉडल। आपसे सिर्फ यही क्वेश्चन पूछ सकता है कि पैटर्न फॉर्मेशन के लिए अगर आपको पैटर्न बनाना है कंप्यूटर से तो कौन सा मॉडल यूज करोगे, तो दिस इज, और बाकी इस मॉडल से कोई ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएगा। ठीक है, अब आते हैं हम प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट एंड डेवलपमेंटल एनाटॉमी के, जो भी प्रिंसिपल है बेसिक्स प्रिंसिपल यहाँ पे देखिए कितने 12 13 14 16 18 प्रिंसिपल्स है, उसको जल्दी जल्दी पढ़ लीजिए आप लोग। देन देखिए ऑर्गेनिजम्स मस्ट फंक्शन एज दे फॉर्म देयर ऑर्गन्स दे हैव टू यूज वन सेट ऑफ स्ट्रक्चर व्हाइल कंस्ट्रक्टिंग अदर, ये बता रहा है कि जो भी ऑर्गेनिजम्स के ऑर्गन्स के फंक्शंस हैं उससे ये कंक्लूजन निकलता है कि जो भी ऑर्गन का स्ट्रक्चर है वो जब किसी भी नए ऑर्गन का कंस्ट्रक्शन होता है तो उसमें प्रीवियस का रोल जरूर होता है। ठीक है, सेकेंड देखिए द मेन क्वेश्चन ऑफ डेवलपमेंट हाउ डज द एग बिकम एडल्ट मीन्स एक से एडल्ट कैसे बनते हैं, तो दिस क्वेश्चन कैन बी ब्रोकन डाउन मीन्स ये डेवलपमेंट जो है इसको अब इन्होंने यहाँ पे ब्रेक कर दिया है। फर्स्ट किसमें इसी डेवलपमेंट में फर्स्ट प्रोसेस इन्वॉल्व है डिफ्रेंसिएशन सेलुलर डाइवर्सिटी, सेकेंड प्रोसेस इन्वॉल्व है आपका मार्फोजेनेसिस, ठीक है, थर्ड प्रोसेस इन्वॉल्व है ग्रोथ एंड फोर्थ प्रोसेस इन्वॉल्व है रिप्रोडक्शन एंड फिफ्थ प्रोसेस इन्वॉल्व है इवोल्यूशन मीन्स डेवलपमेंटल जो बायोलॉजी है उस पर ये 5 ओवरलैपिंग्स हमेशा आपको पढ़ने होते हैं, ये प्रिंसिपल्स हैं। नेक्स्ट इपीजेनेसिस हैपन इपीजेनेसिस होती है डेवलपमेंट के समय, जैसे न्यू ऑर्गेनिज्म आर क्रिएटेड डिनो ईच जनरेशन फ्रॉम द रिलेटिवली डिसऑर्डर्ड साइटोप्लाज्मा, जब साइटोप्लाज्मा का डिसऑर्डर्ड होते हैं एक से तो उसी से न्यू ऑर्गेनिज्म डेवलप होते हैं जिसको एपिजेनेसिस बोलते हैं। नेक्स्ट द इनहेरिटेंस ऑफ फर्टिलाइज्ड एग इंक्लूड्स द जेनेटिक पोटेंशियल ऑफ ऑर्गेनिज्म द परफॉर्म न्यूक्लियर इंस्ट्रक्शन इंक्लूड द एबिलिटी टू रिस्पॉन्ड टू एनवायरमेंटल स्टिमुली इन स्पेसिफिक वे, ये बता रहे हैं कि जो न्यूक्लियर इंस्ट्रक्शंस होते हैं उसमें एक और एबिलिटी इन्वॉल्व होती है कि इन्वायरमेंटल आप इंटीग्रेशन कैसे करते हैं किसी भी पर्टिकुलर हैबिटेट में। अब सिक्स्थ आपको पता है कि जो भी
हाँ, जर्म्स लेयर है, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोसनडर्म, वो आफ्टर मार्फोजेनेसिस किसको किसको फॉर्म करती हैं। तो यहाँ पे देखिए दिया है, एक्टोडर्म जो होती है वो इपिडर्मिस, नर्वस सिस्टम एंड पिगमेंट सेल को कंट्रीब्यूट करती हैं। मीजोडर्म जो है वो किडनीज, गोनाड्स, बोन्स, हार्ट्स एंड ब्लड सेल्स को कंट्रीब्यूट करती हैं। इंडोडर्म्स लाइनिंग ऑफ डाइजेस्टिव ट्यूब एंड रेस्पिरेटरी सिस्टम्स को कंट्रीब्यूट करते हैं। तो डायरेक्ट यहीं से क्वेश्चन कई बार आ जाता है, ठीक है, मैच ऑफ द फॉलोइंग में। फिर नाइन्थ आपको एक प्रिंसिपल है, कार्ल वॉन बीयर्स प्रिंसिपल, स्टेट दैट कि जनरल फीचर्स ऑफ अ लार्ज ग्रुप एनिमल अपीयर्स अर्लियर इन द एम्ब्रियो देन डू द स्पेशलाइज फीचर ऑफ द स्मॉलर ग्रुप। ये बता रहे हैं कि जो स्मॉलर ग्रुप के स्पेशलाइज फीचर होते हैं वो बाद में अपीयर होते हैं एम्ब्रियो में, एंड जो जनरल फीचर्स होते हैं वो जल्दी अपीयर हो जाते हैं, जैसे आपके लिम्स हैं एंड हेड है और आपके लेग्स हैं, ये सब जनरल फीचर्स हैं तो जल्दी हो जाते हैं, और जो स्पेशलाइज फीचर जैसे जेनाइटल ऑर्गन है वो बाद में जाके डेवलप होते हैं। नेक्स्ट लेवलिंग सेल्स के बारे में, माइग्रेटरी, ये देखिए क्या दिखा रहा है, लेवलिंग सेल्स विद डाइस होता है, जब सेल डाइस सेल को आप डाई के साथ लेवल करके देखते हो तो इसे पता ये चलता है कि माइग्रेटरी सेल्स इंक्लूड, मतलब दो तरह की सेल्स होती हैं। कुछ सेल्स ऐसी होती है जो कहीं दूसरे स्थान पे जाके डेवलप करती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ब्लड सेल्स एंड जर्म सेल्स। ब्लड सेल्स जाके कहीं और पे डेवलप करती है, न्यूरल क्रेस्ट सेल जाके जाके ब्रेन में डेवलप करती हैं, और उसको कहीं डेवलपमेंटल का वो नहीं मिलता है। तो ये भी एक अच्छा प्रिंसिपल है। नेक्स्ट इलेवेंथ, कम्युनिटी ऑफ एम्ब्रियोनिक स्ट्रक्चर्स रिवील्स कम्युनिटी ऑफ डिसेंट। चार्ल्स डार्विन्स ने ये प्रिंसिपल बोला है, डायरेक्टली स्टेटमेंट आ सकता है आपके एग्जाम में कि कम्युनिटी ऑफ एम्ब्रियोनिक स्ट्रक्चर्स रिवील्स कम्युनिटी ऑफ डिसेंट किसने दिया था, तो दिस इज गिवन बाई चार्ल्स डार्विन। नेक्स्ट होमोलोगस स्ट्रक्चर से डिफरेंट स्पेसीज, दो चीज आपको बता चुके हैं, इसको और हम डिटेल में भी बता देंगे, कॉन्जेनाइटल एबनॉर्मेलिटीज, म्यूटेशन, न्यूरोप्लाइसिस, ट्रांसलोकेशन एंड टेराटोजेंस की वजह से भी हो सकता है, एंड सिंड्रोम्स आपको हमने पहले बता दिया है, ग्रोथ मैंने बता दिया आपको। यहाँ पे ग्रोथ का प्रिंसिपल ये पढ़ना है कि अगर आइसोमेट्रिक ग्रोथ होती है तो अगर वेट टू फोल्ड चेंज होता है तो लेंथ कितना होगा, 1.26 फोल्ड, यहाँ से डायरेक्ट न्यूमेरिकल्स आ सकता है। देन एलोमेट्रिक ग्रोथ कैन क्रिएट ड्रामेटिक चेंजेस इन स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्गेनिजम्स, जैसे मैंने आपको बताया था उधर गर्ल्स एंड फीमेल डेवलपमेंट के कुछ इश्यूज, बैक करके देख लीजिएगा। नेक्स्ट कॉम्प्लेक्स पैटर्न मे बी सेल्फ जनरेटेड बाई रिएक्शन डिफ्यूजन इवेंट्स, वेर इज एन एक्टिवेटर ऑफ लोपकल फिलामिना स्टिमुलेट्स द प्रोडक्शन ऑफ मोर ऑफ इट सेल्फ एज वेल एज प्रोडक्शन ऑफ मोर डिफ्यूजन इनहिबिटर्स। मतलब कि ये पैटर्न जो भी डिफाइन होता है उसके लिए मॉडल है, रिएक्शन डिफ्यूजन इवेंट्स होते हैं और इसी के बेसिस पे रिएक्शन डिफ्यूजन मॉडल बना हुआ पैटर्निंग के लिए। तो दिस इज फर्स्ट चैप्टर ऑफ डेवलपमेंटल बायोलॉजी गिलबर्ट कंप्लीटेड। सेकेंड चैप्टर से स्टार्ट करते हैं, टू लाइफ साइकिल्स एंड इवोल्यूशन ऑफ डेवलपमेंटल पैटर्न, मीन मैक्सिमम 45 लेक्चर्स लगेंगे, आप लोग अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। ऑल दी बेस्ट फॉर CSIR नेट CRF 2019। चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। अभी ये फर्स्ट वीडियो तो हो सकता है आपको ना समझ में आए ज़्यादा, मगर नेक्स्ट वीडियो से ज़्यादा अपनी जो भी कॉन्सेप्ट है, जो भी एक्सपीरियंस है, उसको ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करेंगे। उसके बाद और हम बता दें, मेरे पास ये अपने नोट्स हैं डेवलपमेंटल बायोलॉजी के, हम इससे आपको बहुत ही अच्छे से बताने की कोशिश करेंगे। जैसे जो डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, टोटिपोटेंसी, प्लोरीपोटेंसी, ऑलिगो, यूनी, सेल्फेट्स, ऑटोनोमस, कंडीशनल, सेंट्रियल, तो ये सब हम अच्छे से बता देंगे, शॉर्टकट बता देंगे, मगर पहले गिलबर्ट को आपको एक एक चैप्टर करके डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। एंड उसके बाद फिर ये होमोलोगस स्ट्रक्चर तो आप लोग को पता होगा, ये होमोलोगस स्ट्रक्चर्स हैं, चलिए। और ये भी स्ट्रक्चर्स जो होते हैं कई तरह के होते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल होमोलोगस होते हैं, पैरालोगस स्ट्रक्चर होते हैं, एनोलोगस होते हैं, तो ये सब आपको आना चाहिए। डेवलपमेंटल हो गया हमारा प्रोसेस, ठीक है। थैंक यू, दिस इज कम्प्लीटेड। सो अब हम मिलते हैं सेकेंड वीडियो में। थैंक यू सो मच।